बड़ी जोर की बारिश में यह दो हिरण के बच्चे तड़प रहे थे क्योंकि इनकी माँ किसी का शिकार बन गई थी। जब आदमी ने इन दोनों बच्चों को देखा तब उनकी हालत इतनी खराब थी कि वे ठीक से चल भी नहीं पा रहे थे और उन्होंने कुछ खाया भी नहीं था। वह भला इंसान उन्हें पहले दूध पिलाता है, उसके बाद उन्हें अपने घर लेकर आता है और उनके अच्छे से ख्याल रखना शुरू कर देता है। अब उन दोनों बच्चों ने आदमी के बच्चों के साथ अच्छी दोस्ती कर ली है। हिरण के बच्चे कब बड़े हो गए पता भी नहीं चला और अब वे उस इंसान के साथ बिना डरे उसके घर के आंगन में बड़े आराम से रहते हैं। इस आदमी के लिए 1 लाइक जरूर करें जिसने इन्हें बचाया।